गाइस रिसेंटली हैदराबाद के तेलंगाना में कितने सारे पेड़ काटे जा रहे हैं, जिसके ऊपर आप लोगों ने काफ़ी सारी न्यूज़ सुनी होगी और इंस्टाग्राम यूट्यूब वगैरह पर काफ़ी सारी वीडियो भी देखी होगी, जिसके ऊपर एंग्री रिएक्शन देते हुए ध्रुव राठी ने कुछ ये कहा। हैदराबाद शहर की ग्रीन लंग्स को काटा जा रहा है। रातों रात यहां बुलडोजर्स की लाइन लगी और इतने खौफनाक तरीके से इन्होंने यहां आकर जंगल को उखाड़ने का काम शुरू किया। ये 400 एकड़ का फॉरेस्ट है। यहां 455 से ज्यादा एनिमल और प्लांट की स्पीशीज पाई जाती है। ये घर है ढेर सारे पीकॉक्स का, हिरन का और इवन पाइथन जैसे सांप यहाँ पाए जाते हैं। 4 छोटी लेक्स हैं इस जमीन पर। इतनी ज्यादा बायोडायवर्सिटी है कि अपने आप में एक सेल्फ सस्टेनिंग इकोसिस्टम है। ये जगह मैप पर देखिए हैदराबाद यूनिवर्सिटी के पास मौजूद है। लेकिन तेलंगाना की कांग्रेस सरकार इस जंगल को प्राइवेट आईटी कंपनीज को बेचना चाहती है। वो यहाँ एक आईटी पार्क बनाना चाहते हैं। जमीन बेचकर उम्मीद करते हैं कि 10 से 15 हजार करोड़ रुपए कमा लेंगे। लेकिन इस सब पैसे का क्या फायदा जब शहर लोगों के लिए जीने लायक ही ना बचे। पूरे देश के हर शहर में हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से। गर्मियां और गर्म हो रही हैं और इनटॉलरेबल हो रही हैं। ऐसे में जितने भी बचे कुछ ग्रीन एरियाज हैं हमारे शहरों में, वही कुछ रिस्पाइट ऑफर करते हैं। आप लोग क्या कहना चाहते हो ध्रुव राठी के इस वाले ओपिनियन के बारे में नीचे कमेंट कर देना। एंड ऐसी लेटेस्ट अपडेट आप लोग को हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। मैं मिलता हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।